देखो यार इंस्टाग्राम, हम पहले भी तुम्हें बता चुके हैं, ये सब करना बंद कर दो। हम इंस्टाग्राम पे जाते हैं नाच देखने के लिए, थोड़ा डांस देखने के लिए, थोड़ा ट्रेंडिंग देखने के लिए। हमें यार अब तुम दिखाते हो यार ये तरबूज बेचने के तरीके। अब बताओ कोई बंदा सिर पे तरबूज मार के बेचेगा, हम क्या करेंगे? सॉरी, तरबूज हो गलती से हो गया है, बर्तन मार रहा है यार। ये सब नहीं चलेगा इंस्टाग्राम, हम बता रहे हैं। हम इतना प्रेशर में हम सो रखे थे, हम जल्दी से उठ के आए हैं कि इनकी हम बूच बजा के जाएंगे आज। अब बताओ कोई बंदा तरबूज को ऐसे चाट के बेच रहा है, ये किस तरीके से हाइजीनिक है? अरे कुछ शर्म करो यार, कैसे ऐसे वीडियोस तुम ट्रेंड में डाल देते हो और हमें दिखा देते हो, हमें सजेशन कर देते हो कि तुम ये देखो। क्यों देखें हम ये वीडियो? अगले दिन हम तरबूज लेने जाएंगे, सोचेंगे कि कहीं बंदा ये चाट के ना बेच रहा हो। यार हद है यार। देखो हम बता रहे हैं ये